पांडियान किए केउ क्षमतारे वेनेजुएला जाइछंती पांडियान ना तांको ओडिशा सरकार पठाइछंती ना भारत सरकार। वेनेजुएला गस्त पछरे कौन रही पांडियान को उद्देश्य कहीं सोशल मीडिया रे एते पब्लिसिटी। निकटरे भैरव पांडियान वेनेजुएला गस्त करी सेठारे भूमिकंप प्रभावित अंचल परिदर्शन करिसेंती। सेही समय रे पांडियान को सह सेठार राष्ट्रपतिंकर किछु फोटो मध्ये उठा जाइछि जहां सोशल मीडिया रे घुरी बुलुछि। किंतु तांकर एही गस्त देखि प्रश्न उठुछि जे केउ आधार रे वेनेजुएला गस्त करी भूमिकंप अंचल बुलुछंती पांडियान। एबे तांकर परिचय केवल जणे पूर्वतन सरकारी कर्मचारी सरकार को पाखरे चाकरी करबा ही तांको काम। किंतु 2023 रे सरकारी कर्मचारी भाबरे चाकरी छाड़ी से राजनीति रे पाद देले आ ओडिया लोकंक ठारू प्रत्याख्यान पाई 2 वर्ष तळे ओडिसा रु विदा हेले। तबे वर्तमान तांकरे प्रहसन कोन पाई निजर एही पब्लिसिटी फोटो को सोशल मीडिया रे पोस्ट करी से कोन भाबुछंती पुणी थरे ओडिसा लोकंक पाई हीरो होई जिवे। किछि तथ्य कहूछि जे पांडियान काले वेनेजुएला सेठाकर सरकारक निमंत्रण रे जाइछंती। ओडिसार साइक्लोन परिचालना विषय रे अनुभव शेयर करिबा पई सेमाने काले तांकु डाकिछंती। 1999 मसिया सुपर साइक्लोन परे किपरि राज्य उन्नति करिछि से विषय रे पांडियान अनुभव बांटिबे। तेबे कथा सुनिबा परे ओडिसार साधारण लोक एहा मध्य निश्चय कहिबे जे 1999 महाबात्या परे ओडिसार जीरो कैजुअलिटी मॉडल रे पांडियान को भूमिका कौन केउ अनुभव से वेनेजुएलार राष्ट्रपति को बांटिबे। ओडिसार विपर्यय परिचालना मॉडल प्रकृत में प्रशंसनीय। 1999 मसियार सुपर साइक्लोन परे राज्य विपर्यय परिचालना क्षेत्र में उल्लेखनीय अग्रगति करिछि एथिरे दुईमत नाही। किंतु ए सफलता पछरे पांडियान केउठी हाथ रहिला से कथा जणा पडुनी। 1999 मसिया बात्या पूर्व आईएएस होई नथिबा व्यक्ति आज वेनेजुएलार राष्ट्रपति को ओडिसार विपर्यय परिचालनार अनुभव बांटुचंती जहां अत्यंत हास्यास्पद। ओडिसार गौरव को निजर पोर्टफोलियो बनाई आंतर्जातिक मंच रे फोटो उठाई सोशल मीडिया रे हीरो साजिले पांडियान ओडिसार नेता होई जिवेनी। से ओडिसार नाम व्यवहार करी निजर इमेज बढ़ाइबार चेष्टा कले तांको लोक पुणी थरे ग्रहण करिवेनी। से ओडिसा पई एबे केवल जने पूर्वतन सरकारी कर्मचारी किंतु एहा सत्वे भी तांको वेनेजुएला गस्त को ओडिसार किछि गणमाध्यम जेभली प्रमुखतार सह प्रसारण करुछंती ताकू नै मध्य प्रश्न उठुछि। गणमाध्यमर प्राथमिकता व्यक्तिविशेष को प्रचार अपेक्षा ओडिसार वास्तव समस्या विकास जनस्वार्थ और लोकंक सह जड़ित प्रसंग उपरे अधिक रहिबा उचित। रिपोर्ट ओडिशा कनेक्ट।